हेलो गाइस, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। आप खुश हो गए, हैप्पी हो गए अपने घर, आई होप। तो आज हम बनाने वाले हैं टिक्की आलू की। तो मैंने आलू को बॉईल कर लिया है और अब मैं उन्हें मैश कर रही हूँ। और मैंने मंगवाया है राइस फ्लो, चावल का आटा। ये भी डलेगा उसमें, और दही। टिक्की में दही चाहिए। और ग्रीन चटनी हम घर ही बनाएंगे, और रेड वाली हमारे पास रखी है। तो अब हम इसे मैश करते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा ना गर्म है, तो मैं ना कटोरी के हिसाब से इसे मैश कर रही हूँ। तो मैं इसे हाथ से कर लूँगी, थोड़ा ठंडे होने के बाद इन्हें मैं हाथ से करूँगी। इसमें हम डालेंगे चिलीज़ वगैरह, मसाले। तो पहले अच्छी तरह मैश कर लेते हैं। तो गाइस, इसमें मैंने डाला है जीरा पाउडर, लाल मिर्ची एंड एक और बार हमने 2 रेड कलर की चिली डाली है, कसूरी मेथी एंड ग्रीन चिली हाफ बीच में से कट करके, गरम मसाला एंड सॉल्ट। तो अब इसे हम हाथ से मैश करेंगे। ओके, चलो मैश करते हैं अब हम इसे अच्छी तरह अपने हाथ से। अभी भी हल्की हल्की गर्म है। मसालों को अच्छी तरह मुट्ठी बन करके ऐसे मैश करिए तो सारे मसाले इसके अंदर ऐड हो जाएं। और ना ऐसे गांठें नहीं रहने देंगे, बिल्कुल अच्छी तरह चून जैसे भीगते हैं ना वैसे मैश करना है। मुट्ठी भींच के इसका अच्छा सा फ्लोर बनाना है एंड देन मिक्स करते रहेंगे। अब इससे हम ऐसे अच्छी तरह करेंगे। हम हल्का हल्का गर्म है ये, तो हाथ भी जलते हैं। तो चून देते हैं, वैसे मिक्स करेंगे हम। मसाले भी मिक्स होने चाहिए, कभी आप चून देने के चक्कर में इसके मसाले कहीं कहीं टेस्ट आए। जैसे आलू की वो करते हो ना आप, आलू के परांठों की स्टफिंग बनाते हो, वैसे इसकी स्टफिंग बनाएंगे। उसमें क्या है, हम आलू की परांठे की स्टफिंग में हल्के हल्के आलू रहने देते हैं, पर इसमें बिल्कुल नहीं रहने देना। हम ये चीज़ है, बिल्कुल 5 या 10 मिनट से मैश करते रहिए। टेस्ट भी कर लेना, नमक वगैरह कम हो तो और डाल लेना। मैंने सारी सामान हाफ स्पून डाला है, और नमक स्वाद अनुसार डाल लीजिएगा आप। उसके बाद अब मैंने इसमें चावल का आटा डाला है 1 कप। आलू के हिसाब से आपको चावल का आटा डालना है। इसमें कभी ज़्यादा डाल दो तो कोई फ़ायदा नहीं है, टेस्ट नहीं आएगा। तो मैंने इसमें चावल का आटा डाला है। अब हम इसे भी अच्छी तरह गूंद लेंगे। तो आप गूंदते हैं। तो मैंने इसमें ना 1 कप, मैंने इसमें टोटली 2-2.5 कप चावल का आटा डाला है। बिल्कुल अच्छी तरह इसमें चावल का आटा डालना है। जितने आलू उसके हिसाब से डालिएगा, ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो अच्छी नहीं बनेगी। तो मेरे आलू थे 4 या 5 आलू थे मेरे, तो मैंने इसके हिसाब से 2.5 कप चावल का आटा डाला है। इसमें मसाले वगैरह सब कुछ टेस्ट कर लिया मैंने एंड देन सब कुछ ठीक है। आपको जैसे क्रिस्पी चाहिए इसके। और फिर मैंने दही मंगवा लिया, उसे रोड़ते हैं और ग्रीन वाली चटनी बनाते हैं। आइए। तो ग्रीन चटनी बनाने के लिए मैंने इसमें डाला है अदरक, मिर्ची और हरा धनिया और थोड़ा सा सॉल्ट। अब इसे हम ग्राइंड करेंगे, ग्राइंड। तो उसके बाद मैंने पैकेट वाली दही मंगवाई थी और मैंने इसे बाउल में डाल के हल्का सा हाफ कटोर थोड़ा सा पानी डाल के उसे मैं इसके साथ अच्छी तरह फेंट रही हूँ, जिससे ये ना बिल्कुल पतली हो जाए। और मीठी चटनी हमारे पास रही और ग्रीन वाली हमने बना लिया। तो अभी से फेंटते रहिए, 5 मिनट फेंटना है। और मैंने तेल रख दिया है गर्म होने के लिए, और अब मैं इसकी टिक्कियाँ बना के डालूंगी इसे इसके अंदर। तो अभी से फेंटते रहेंगे हम, उससे पतली ना हो जाए। फिर इसमें फ्रिज को रख देना, इसको ना फ्रिज में रख देना जिससे ठंडी हो जाए, तो अच्छा मज़ा आएगा टिक्की के साथ खाने में। इसे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। मिलाते रहिए, मिलाते रहिए। मस्त हो गई। अब हम टिक्की डालते हैं। तो मैंने इसमें टिक्की 2 बना के पहले दोनों डाली है और बिल्कुल स्लो गैस कर दिया है। इसे अच्छी तरह क्रिस्पी हो, फिर हम इसे सर्व करेंगे। इतनी अच्छी लग रही है यार। अब देखते हैं कैसे मिलता है। फ्रिज हमने भी ऑन कर दी है एंड देन
हमारी टिक्की लो फ्लेम गैस पे ही बनाना, जिससे हल्की हल्की क्रिस्पी हो दोनों साइड से। हाई फ्लेम गैस पे बनाओगे तो क्रिस्पी नहीं होगी, जल हो जाएगी। और हम इसे सर्व करेंगे बनने के बाद। तो मैंने टिक्की बना ली है एंड जस्ट डेकोरेशन, दही, मीठी चटनी, और मैंने ना घी वाली चटनी थोड़ी दरदरी रखी। द टेस्ट इज़ वेरी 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 वेल। सब ट्राई करना अपने घर पे, एक नंबर की बनी है यार, एक नंबर की। तो मैं बता नहीं सकती कितनी अच्छी और टेस्टी बनी है। तो ट्राई दिस। तो मैं और बना लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे। गाइस तो हमने टिक्की बनाई थी और एक नंबर की बनी थी। तो कल मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ। और डुगू को देखो भाई, बाय बाय। कल मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। बाय बाय, बाय गाइस।